कौन कौन बना पाएगा? दो गोल हाथी, ठीक है। इस दो गोल का प्रयोग से कैसे हाथी होगा? देखो ध्यान से, इस गोल को ऐसे लाएंगे और यहाँ से ऐसे करके ऐसे लाएंगे, यहाँ पे एक ऐसे लाएंगे और बीच का जो हम मिटा देंगे इसे, ठीक है ना। ऐसे पाँव के लिए प्रयोग करेंगे, ऐसे कैसे ऐसे आएगा और एक ऐसे, और यहाँ पे एक पूंछ होगा और यहाँ पे आंख होगा और यहाँ पे हाथी का दांत होगा। बना पाओगे?